Good morning, students. Today we will start with our chapter number 3, mineral resources. Now the question arises, what are mineral? These are those resources which are obtained from rocks. Means they are hard also and they are soft also. Student, in this chapter we will read about mineral resources and energy resources. Mineral resources, I already told you, these are those resources which are obtained from rocks. Energy resources. Energy resources generate heat and electricity. We use different things in our life which is made up of metal. Now students, you will ask where these metals come from. In 7th class, you have already learned about Earth's crust. Earth crust is made up of various minerals. So various metals are obtained from these minerals only after proper refinement. Students, in this diagram, first layer means the innermost layer of the earth is core, then mantle, and then crust means outer layer of the earth. From this outer layer of the earth, that is crust, minerals are extracted. Minerals are indispensable part of our life. Students, indispensable means very important part of our life. How it is very important part of our life? Kyunki students, choti se choti cheez bhi mineral se bani hui hai aur badi se badi cheez bhi mineral se bani hui hai. Ab jab main aapko example dungi, then it will be very clear to you. First of all, railways, machinery, car, buses, all these things are manufactured from minerals and run on power resources. जो हम खाना भी खाते हैं ना students, उसके अंदर भी minerals होते हैं. For example, nuts. Nuts are a top resource of minerals. It contains various combination of minerals like calcium, copper, iron, phosphorus, magnesium, zinc. Nuts are a top source of minerals. And बहुत tasty लगते हैं ना students. All living thing needs minerals. Minerals एक ऐसा homogeneous, naturally occurring substance है. Homogeneous मतलब एक जैसा, जिसकी अपनी एक definable internal structure है. Internal structure जैसे minerals can be hardest and can be softest. For example, mineral can be hardest like example diamond, and it can be softest like talc. Thank you students. Good morning students. Today we will start with our next topic, classification of minerals. In previous lecture I have clearly told you that what are mineral resources. So let's just start. Minerals differ in their structure, color, luster, hardness, density and solubility. Means हमारे पास कई तरीके के minerals होते हैं जो बहुत hard से soft से soft होते हैं. Combination of mineral elements depends upon the physical and chemical conditions under which the material forms. They can be classified on the following basis. Metallic minerals. Minerals which we get from metals. Iron, copper, gold, silver, lead, aluminium, tin, etc. are known as metallic minerals. These have been extracted from the ores which they are present along with the some other metals. एक rock के अंदर बहुत सारे minerals होते हैं, जिनमें से हमें कुछ minerals को क्या करना पड़ता है, उनसे अलग करना पड़ता है, extract करना पड़ता है, ठीक है? Non-metallic minerals. These are those minerals which do not contain metals. जिन ऐसे minerals जिनके अंदर metals नहीं होता. कौन कौन से होते हैं ये? Nitrate, potash, granites, limestone, sulfur, sandstone, mica, gypsum. अब है energy minerals. अब students, energy minerals. Energy produce करना और energy को different different form में use करना, वो minerals हमें help करते हैं. Minerals inorganic और organic दोनों तरीके के होते हैं. Coal and petroleum are minerals जो plants और animal के dead remains से बनते हैं.
अब स्टूडेंट्स दीज मिनरल्स प्रोड्यूस हीट एंड एनर्जी और डिवाइड ठीक है. अब इनकी हीट से और उन हीट से प्रोड्यूस होने वाली एनर्जी से हम क्या कर सकते हैं, उस एनर्जी को हम क्या कहेंगे, फ्यूल्स. तो इस वे में हम एनर्जी मिनरल्स को यूज कर सकते हैं. मिनरल्स विच हैव आयरन कंटेंट उनको फेरस मिनरल्स कहा जाता है. आयरन, कोबाल्ट, निक, मैंगनीज एक्सेट्रा. स्टील इंडस्ट्रीज़ में सबसे ज़्यादा आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ में फेरस मिनरल्स का ही यूज़ होता है. फेरस मिनरल्स दीज आर दोज मेटल्स विच डू नॉट हैव आयरन कंटेंट एंड आर रेफर टू एज नॉन फेरस मिनरल्स. कॉपर, टिन, बॉक्साइट, बेसिकली इनके अंदर आयरन नहीं होता, वो होते नॉन फेरस. अब है प्रीशियस मिनरल्स. नाउ स्टूडेंट्स देर आर फ्यू मेटेलिक मिनरल्स विच आर वेरी प्रीशियस इन नेचर. मीन्स दे आर वेरी लेस फाउंड लाइक गोल्ड, सिल्वर, प्लैटिनम, डायमंड. दीज आर वेरी प्रीशियस मिनरल्स एंड दीज आर वन ऑफ द टाइप्स ऑफ मेटेलिक मिनरल्स. नाउ स्टूडेंट्स हाउ वी एक्चुअली एक्सट्रैक्ट द मिनरल्स. अब मिनरल्स हमें रॉक के अंदर मिलते हैं और जो ये पूरा प्रोसेस है जिसके अंदर हम मिनरल्स को निकालते हैं रॉक्स के अंदर से अर्थ सरफेस में, तो इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं माइनिंग. अब जो मिनरल्स लाई करते हैं अर्थ सरफेस के बहुत पास, उसको हम कहते हैं सिंपली डग आउट कर सिंपली गड्ढा खोद के हम क्या करते हैं मिनरल्स निकाल लेते हैं. वो उसको उस प्रोसेस को हम कहते हैं क्वेरिंग. नाउ नेक्स्ट दोज दैट लाई एट शैलो डेप्थ्स, मतलब ज़्यादा नीचे नहीं बट थोड़ा ऊपर ऊपर शैलो डेप्थ्स, उस मेथड को हम कहते हैं ओपन कास्ट माइनिंग. अब जो ऐसे मिनरल्स जो ग्रेट डेप्थ्स में मिलते हैं, बहुत नीचे हमें अर्थ क्रस्ट के अंदर मिलते हैं, बहुत नीचे, ठीक है, उनको हम कहते हैं शैफ्ट्स. ठीक है, उन शैफ्ट बनाने पड़ते हैं प्रॉपर उसके लिए हमें, जिसे हम कहते हैं शैफ्ट माइनिंग. अब ऐसे मिनरल्स, ऐसी एनर्जी फ्यूल्स लाइक कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, जिनके लिए हमें डीप वेल्स क्रिएट करने पड़ते हैं ताकि हम उन मिनरल्स को अर्थ क्रस्ट से निकाल पाएँ, उसे हम उस प्रोसेस को हम कहते हैं ड्रिलिंग. गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. इन अर्लियर क्लास आई हैव एक्सप्लेन्ड यू द क्लासिफिकेशन ऑफ मिनरल्स लाइक टाइप्स ऑफ मिनरल्स एंड हाउ दे आर बीइंग एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द अर्थ. एंड I have told you to read distribution and distribution of minerals in the world. Now today, we will read energy resources. Energy resources are those resources from which heat or energy is produced. They can be categorized in two ways, exhaustible and non-exhaustible. स्टूडेंट्स एनर्जी रिसोर्सेज के अंदर हम बेसिकली वो रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं जिनके अंदर से हम हीट और किसी भी तरीके की एनर्जी हम उनसे ले सकें. अब सपोज करो जैसे धूप, धूप की एनर्जी से हमने क्या सोलर प्लांट बनाया. सोलर प्लांट का काम क्या है कि धूप की से जो आई हुई हीट है, जो एनर्जी है, धूप की जो एनर्जी है उससे हम क्या प्रोड्यूस कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी. मतलब हमने एक एनर्जी को यूज़ करा है एज अ रिसोर्स, दैट इज़ नोन एज एनर्जी रिसोर्स. अब एनर्जी रिसोर्स के दो पार्ट्स हैं, रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल. एनर्जी रिसोर्सेज जो अपने आप रिन्यू हो जाते हैं, अपने आप चार्ज हो जाते हैं अपने शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, उनको हम रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स कहते हैं. नाउ एग्जाम्पल्स वी कैन सी सोलर पावर, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर. पानी को बार बार आप फेंकते रहिए, पानी से इलेक्ट्रिसिटी बनती रहेगी. सो दिस इज रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज. नाउ सेकेंड इज नॉन रिन्यूएबल. अब जो अपने आप रिचार्ज नहीं हो सकते, सॉरी आई एम यूजिंग दिस वर्ड रिचार्ज, जो आपको ईजिली पता चल जाएगा, फ़ोन की बैटरी खत्म होती है, यू कैन रिचार्ज इट. बट नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स को आप बार बार रिन्यू नहीं कर सकते. एक बार आपने उनको यूज़ कर लिया, दैट मीन्स इट इज़ फिनिश. उनको बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं ताकि वो अपने आप को दोबारा बना सकें. ठीक है, एट ह्यूमन टाइम स्केल इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर देम टू गेट रिन्यूड. दे आर ऑर्गेनिक इन नेचर. दे आर ऑल्सो नोन एज फॉसिल फ्यूल्स, जैसे कि कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस. दीज कैन नॉट बी रिन्यूड. ओके, इसलिए कहा जाता है दैट वी शुड जुडिशियसली यूज कोल, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस. स्टूडेंट्स वी हैव रेड अबाउट
रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल, हमें पता चल गया दैट एनर्जी रिसोर्सेज जो हैं वो दो तरीके के होते हैं. अब जो ये एनर्जी रिसोर्सेज हैं स्टूडेंट्स, इनको यूज़ करने का तरीका डिफरेंट हो सकता है. दैट इज़ योर पैटर्न ऑफ यूज़, हाउ यू यूज़ देम एंड हाउ यू यूज़ देम जुडिशियसली. फर्स्ट इज़ कन्वेंशनल resources. Conventional resources, students, are those resources as though as are those sources of energy. सोर्स ऑफ एनर्जी क्या कहेंगे कि एनर्जी को हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, विच आर लाइकली टू बी एग्जॉस्टेड सून, जो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, एंड दे आर रिन्यूएबल. एंड दो ये दोनों तरीके के हो सकते हैं जो कन्वेंशनल रिसोर्सेज हैं, ये दोनों रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल. एक्चुअली जो कन्वेंशनल रिसोर्सेज हैं वो हम कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, हाइडल, थर्मल एनर्जी, केटल डंग केक और फायरवुड, इन सब से हम ले सकते हैं. इसके बाद है नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज. दीज रिसोर्सेज आर न्यू फॉर्म्स ऑफ रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी. दे आर रिन्यूएबल इन नेचर. इम्पॉर्टेंस ऑफ दीज एनर्जी सोर्सेज हैव बीन आइडेंटिफाइड इन द पास्ट फ्यू डिकेड. लाइक दीज कैन बी रिन्यूएबल, लाइक विंड, हवा को हम बार बार यूज़ कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, टाइडल, सोलर, जियोथर्मल, बायोगैस एंड एटॉमिक एनर्जी. अब हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स इसको डिटेल में पढ़ेंगे. गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डू कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज एंड नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज. स्टूडेंट्स, कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज आर दोज रिसोर्सेज विच वी आर यूजिंग फ्रॉम सेंचुरीज, लाइक काउ डंग केक्स, फायरवुड, फॉसिल फ्यूल्स एक्सेट्रा. काउ डंग केक्स इज वाइडली यूज्ड फॉर कुकिंग एंड हीटिंग. इन इंडिया मोर देन 50% ऑफ एनर्जी रिक्वायरमेंट ऑफ रूरल हाउस होल्ड इज मेट बाई दीज टू सोर्सेज, दैट इज कुकिंग एंड हीटिंग. हाउएवर इन दोनों की जो यूजिंग ऑफ फायरवुड एंड काउ डंग केक्स, इनकी जो कॉन्टीन्यूशन है इसको डिस्करेज किया जाता है एंड ये नॉन सस्टेनेबल है. इसको आप हमेशा के लिए नहीं रख सकते. क्यों? क्योंकि फॉरेस्ट एरिया है जो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, दैट्स वाई. ठीक है, और काउ डंग केक्स को आप आजकल के टाइम पे एनकरेज इसलिए ज़्यादा नहीं किया जा रहा क्योंकि इसके अंदर मैन्योर यूज़ होते हैं जो हम एग्रीकल्चर में भी यूज़ करते हैं. सो स्टिल वी आर यूजिंग इट बट वी आर नॉट एनकरेजिंग इट. सेकेंड इज फॉसिल फ्यूल्स. मिलियंस ऑफ ईयर्स बैक जब फॉरेस्ट और एनिमल्स ज़मीन के अंदर बरेड हो गए थे अंडर द अर्थ इन सम यू कैन से दैट सेडिमेंट्री रॉक, तो बहुत मिलियंस ऑफ ईयर्स के हीट और प्रेशर की वजह से दीज डेड रिमेन्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स गॉट कन्वर्टेड इन टू फॉसिल फ्यूल्स. द रिजर्व्स ऑफ दीज फ्यूल्स आर लिमिटेड, सो वी हैव टू यूज इट वेरी जुडिशियसली. एज आई टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो, if we will not use them judiciously, then they will be likely to be exhausted soon. So first fossil fuel is coal. Coal is the most abundant and widely used fossil fuel. It is used as domestic fuel in the industry and to generate electricity. Electricity from coal is known as thermal power. Remember this word, thermal power. Coal is also called buried sunshine. It contributes about 27% of global energy production. So, therefore, coal is very necessary. What do you mean by petroleum? Petroleum, student, एक ऐसा oil है जो हम rock से obtain करते हैं. Petroleum, earth के sedimentary rock के अंदर पाया जाता है. Beneath the sedimentary rocks, you can say that. And it can be extracted by bore technology, means drilling करके. It is a natural form, it is crude and has to be refined. मतलब कच्चा तेल होता है और उसको refineries में डाला जाता है use करने से पहले, ताकि इसको refine कर सकें, usable form में ला सकें. और बहुत सारे important products होते हैं petroleum के, जैसे diesel, petrol, kerosene, wax, lubricants, etc. पेट्रोलियम एंड इट्स प्रोडक्ट्स आर कॉल्ड ब्लैक गोल्ड. इसे ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, जो कि बहुत ही वैल्यूएबल माना जाता है. नाउ आर लास्ट पार्ट ऑफ कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी इज नेचुरल गैस. नेचुरल गैस इज अनदर सोर्स ऑफ एनर्जी. एक ऐसा सोर्स है एनर्जी का जो पेट्रोलियम डिपॉजिट्स के साथ पाया जाता है
व्हेन जब हम क्रूड ऑयल को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो जो सबसे पहले जो चीज़ रिलीज होती है क्रूड ऑयल के मिलने से पहले सरफेस पर, जो क्रूड ऑयल इज़ ब्रॉट टू द सरफेस, इज नेचुरल गैस. तो रशिया होल्ड्स द फर्स्ट प्लेस इन नेचुरल गैस रिजर्व्स, फॉलोड ईरान, सऊदी अरेबिया, यूएसए एंड वेनेजुएला. इंडिया के अंदर जो नेचुरल गैस रिजर्वर्स हैं वो हैं जैसलमेर के अंदर, कृष्णा गोदावरी बेस. नाउ हाइडल पावर, वेरी इजी टॉपिक स्टूडेंट्स. व्हेन वी प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम वाटर इज नोन एज हाइडल पावर. व्हेन fast flowing water moves the turbine blades placed at the bottom of the dam and then it forces the blades to move and turn on the generator and thus electricity is produced. Now what are the advantages of hydel power? It does not cause any pollution, it promotes irrigation and fishing, it is inexhaustible and renewable, and it is expensive to set up, but running is cheap and cost effective. And what are the disadvantages? They result in displacement of local communities, means you need a very open land, expensive to set up. So students, this was your conventional sources of energy, and in next lecture we will do non-conventional energy resources. Good morning students, today we will do non-conventional energy resources. First is nuclear power. Nuclear power is obtained from uranium and thorium. It is less widely used as compared to the other power sources. Though it emits large amount of energy, it contributes only 5% of global energy production. क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव सोर्स है एंड सेम टाइम्स इट इज़ साथ ही साथ ये हार्मफुल भी बहुत ज़्यादा है. और ये हार्मफुल क्यों है? बिकॉज इट जनरेट्स रेडियो एक्टिव वेस्ट, जिसकी वजह से ह्यूमन बींग्स के अंदर डिजीज़ भी हो सकते हैं और उनको डिफरेंट डिफरेंट तरीके की प्रॉब्लम्स भी झेलनी पड़ सकती हैं. न्यूक्लियर पावर के सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाले जो कंट्रीज़ हैं वो हैं यूएसए, यूरोप, अदर कंट्रीज़ जैसे ऑस्ट्रेलिया, कैनेडा. इंडिया के अंदर राजस्थान एंड झारखंड हैव लार्ज डिपॉजिट्स ऑफ यूरेनियम. सेकेंड इज सोलर एनर्जी. इट इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एंड ईजिली असेस्ड एनर्जी सोर्सेज इन ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल रीजन्स इन द कंट्री लाइक इंडिया. जो हीट एमिट होती है सन से, जो रेज आती है हर टाइम हर डायरेक्शंस के अंदर, उनको ट्रैप किया जाता है इन सोलर फोटोवोल्टेक सेल्स, जिससे इलेक्ट्रिसिटी को बनाया जाता है. इस प्रोसेस का जो डिसएडवांटेज है दैट इज़ दैट सोलर एनर्जी इज़ इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो है इसकी बहुत ज़्यादा हाई है. और जो इसके एडवांटेजेस हैं वो है कि ये इनएग्जॉस्टेबल है एंड नॉन पॉल्यूटिंग है. आउट ऑफ नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज, सोलर एनर्जी इज़ अ गुड अल्टरनेटिव बिकॉज इट्स ग्रेटर यूज़ विल हेल्प इन रिड्यूसिंग डिपेंडेंसी ऑन फायरवुड एंड डंग केक्स. एंड इन इंडिया लार्जर सोलर प्लांट इज लोकेटेड एट भुज इन गुजरात. नाउ स्टूडेंट्स, थर्ड इज विंड एनर्जी. विंड एनर्जी इज जनरेटेड विद द हेल्प ऑफ विंड मिल. व्हेन हाई स्पीड्स ऑफ स्पीड विंड रोटेट द विंड मिल विच इज़ कनेक्टेड टू द जनरेटर टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. Wind farms means clusters of windmills are located in regions where strong and steady wind blow. For example, in coastal regions. Okay, wind farms are found in Netherlands and in India. When we talk about in India, states like Gujarat and Maharashtra have potential for this wind energy. Okay, there are windmills over there. Wind energy has many advantages. It is inexhaustible, again non-polluting, safe and clean, with low cost of production of electricity. Now students, third is biogas. Biogas is obtained by converting organic waste of dead plants, cattle dung, animal and human waste or excreta into fuel for cooking and lighting. It is clean, cheap, और आप कई लोग तो इसको अपने आप कर लेते हैं. मींस इट इज़ सेल्फ रिलायंट, नॉन पॉल्यूटिंग. इन रूरल इंडिया प्लांट्स यूजिंग कैटल डंग आर नोन एज गोबर गैस प्लांट. नाउ स्टूडेंट्स, लास्ट सेकेंड इज टाइडल एनर्जी. टाइड्स मींस लहरें. लहरों के पानी को जब
हम यूज़ करते हैं, उसकी एनर्जी को हम यूज़ करते हैं, जो टाइड्स से होती है, ठीक है, जो जनरेट होती है एनर्जी टाइड्स की वजह से, उसको हम कहते हैं टाइडल एनर्जी. ऑल्टरनेट राइज एंड फॉल ऑफ सी वाटर ट्वाइस अ डे इज नोन एज टाइड्स. ओके स्टूडेंट्स, फ्लड गेट्स डैम्स आर बिल्ड अक्रॉस इनलेट्स इन द सी ड्यूरिंग द हाई टाइड. वाटर फ्लोज इन टू द इनलेट एंड गेट्स ट्रैप्ड व्हेन द गेट्स इज क्लोज्ड. दिस वाटर इज यूज टू टर्न द टर्बाइन इंस्टॉल इन द डैम टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. नाउ द एरिया विच प्रोड्यूस टाइडल एनर्जी इन इंडिया इज गल्फ ऑफ कच्छ इन इंडिया हैव ह्यूज टाइडल विंड फॉर्म्स. नाउ स्टूडेंट्स, वॉट इज जियो थर्मल एनर्जी? इट इज़ बेसिकली रिलेटेड टू हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस बाई यूजिंग द हीट फ्रॉम द इंटीरियर ऑफ द अर्थ. अर्थ की, हमारी अर्थ की जो गर्मी है उसको हम यूज़ करते हैं. स्टूडेंट्स, एज वी नो, जितना हम अर्थ के अंदर जाते हैं टेम्परेचर बढ़ता जाता है. हैंस इन मोस्ट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड दिस एनर्जी इज टैप्ड फ्रॉम द हॉट स्प्रिंग्स. द स्टीम इज़ यूज टू ड्राइव टर्बाइंस एंड जनरेट इलेक्ट्रिसिटी. उसी हीट को हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट करने के लिए. इन इंडिया मणिकरण, इन हिमाचल प्रदेश एंड पूगा वैली इन लद्दाख आर टू मेन सेंटर्स ऑफ जियो थर्मल एनर्जी. स्टूडेंट्स, दिस वॉज योर चैप्टर वॉज ऑल अबाउट. नाउ इन नेक्स्ट वीक वी विल डू क्वेश्चन आंसर्स. थैंक यू वेरी मच.